नमस्कार दोस्तों। आज हम बना रहे हैं सूखी खांसी के लिए एक देसी नुस्खा। सूखी खांसी किसको नहीं होती। सर्दी जुकाम के बाद हाई क्वालिटी के एंटीबायोटिक्स खाने से कफ अंदर सूख कर सूखी खांसी के रूप में बदल जाता है। यह सूखी खांसी बहुत लंबे समय तक त्रास देती है। तो यह देसी नुस्खा है, बिना साइड इफ़ेक्ट वाला। सूखी खांसी जिसको हो कम से कम ये 15-20 दिन तक सेवन करें। इसमें हमें ज़्यादा चीज़ों की रिक्वायरमेंट नहीं है, सिर्फ 3 ही चीज़ें हैं और वो भी नॉर्मल सब घर में मिल जाती है। पहली है काली मिर्च और बादाम और पिसी हुई बूरा खांड। ये 3 ही चीज़ें हैं। 1 तोला काली मिर्च लगभग 10 ग्राम और 50 ग्राम बादाम की गिरी और 50 ग्राम बूरा खांड। काली मिर्च अच्छी तरह पीस कर रगड़ करके और बादाम की गिरी अलग से रगड़ दें और सब चीज़ों को मिला करके आटा सनने छान करके डब्बे में बंद करके रखें। 1-1 चम्मच दिन में 2, 3 या 4 बार भी ले सकते हैं। बच्चे